जय हिंद दोस्तों, जय श्री राम, जय बटुकनाथ। आशा करता हूँ आप लोग ठीक ही होंगे। और आज मैं खड़ा हूँ नगर रामपुरा में थाने के पास। यहाँ हो रही है भागवत का आयोजन है और आज मैं आपको लेकर चलता हूँ। होली का त्यौहार है और होली के समय में हम और हमारी टीम मेंबर बनवारी सोनी जी भी है साथ में, और हम लोग चलते हैं और वहाँ का पूरा दृश्य आप लोगों के लिए दिखाते हैं कि ब्रिज की होली कैसे खेली जाती है। तो आज नगर रामपुरा में हम लोग होली खेलते हैं। हैप्पी होली, खेलते रहो और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते रहो। जय हिंद, जय श्री राम, जय बटुकनाथ, जय हिंद। दोस्तों कैसे हो? मैं आशा करता हूँ आप लोग ठीक ही होंगे। और आज हमें रामपुरा नगर में भागवत में, और आज हम आपको दिखाएंगे ब्रिज की होली। जय हिंद, जय श्री राम, जय गुलाल रंग ने उड़त गुलाल रंग ने उड़त गुलाल रंग ने उड़त गुलाल रंग ने आज कनक की झोरी रे रसिया, आज कनक की झोरी रे रसिया, आज कनक की झोरी रे रसिया, आज कनक की झोरी रे। ऐसे नहीं, दोनों हाथ ऊपर करके सब कहिए। आज ब्रज में होली रे रसिया, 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 आज ब्रज में खेलत है गिरधारी, आज रंग मन में हरे होली होली खेलत है गिरधारी, वृंदावन में होली खेलत है गिरधारी, आज मन में भर गोरी होली खेलत है आज तक चंदन के सर सिरकत प्यारे रंग बनाए गोरे, रंग बनाए गोरे, भर भर मुख गुलाल लगा, भर भर मुख गुलाल लगा, नाचत है देतारी, भर भर मुख गुलाल लगा। होली तो खिलाओ, समझ लेना अपन।
ऐसी हो रही तो है खिला। थोड़ा थोड़ा पीछे हो जाओगे, थोड़ा पीछे हो जाएंगे तो अपने को भी खूब आनंद आएगा। दूध छठी को याद दिला, ऐसी हो रही तो है खिला। दूध छठी को याद दिला, सुन ले सामने ले तो अयो मेरे गाँव रे, होरी ले तो अयो मेरे गाँव रे, होरी ले तो अयो मेरे गाँव रे, होरी ले तो अयो मेरे गाँव रे। ऐसी होरी तो लिखना, ऐसी होरी तो लिखना, छठी को याद दिला, छठी को याद दिला। तो अब हम लोग चलते हैं और भागवत का हो गया समापन। तो दोस्तों हमारे साथ बने रहिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, कमेंट करें। ये पारीक्षक जी हैं दोस्तों, ये दोस्तों पारीक्षक जी हैं जो कि शादियाँ चला रहे हैं। आपको कैसा लग रहा है? अच्छा, बहुत सुपर चल रहा है इस। तो दोस्तों देख सकते हैं इन्हें, ये पारीक्षक जी हैं, बहुत अच्छा लग रहा है। तो जय हिंद, जय श्री राम, जय पटुकनाथ। रामपुरा में है भागवत का आयोजन। ऐसे हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।